मैं इतनी गंभीर बात कर रहा हूँ और आपने बीच में हंसना शुरू कर दिया। कैसी लड़की है कमो जी? तुम्हें कैसी लगती? उड़ती हुई तितली की रंगीन परछाई रचाती है फूलों में, वैसे ही तुम एक तस्वीर के जैसे छाए हो इन आँखों में। अफसाना तुम जो मेरा ख्वाब हो, अफसाना दिल क्यों ना बेताब हो। कहूँ तो क्या कहूँ, मैं क्यों दीवाना हूँ, तुम्हारे बारे में ही हर घड़ी में सोचता हूँ।